नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं SHJ टेक फिक्स। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम एक CPU को रिपेयर करने वाले हैं। कस्टमर देके गया रिपेयरिंग के लिए और प्रॉब्लम भी नहीं बता के गया कि क्या प्रॉब्लम आ रही है। कह रहा आप देख लो क्या प्रॉब्लम है। अब हमने इसको कनेक्ट कर दिया पावर से, ठीक है। अगर मैं इसका बटन दबा रहा हूँ, पावर बटन, हमने इसको ओपन कर लिया। अब हम इसको ऑन कर रहे हैं, ये ऑन नहीं हो रहा, ठीक है। अब हम इसमें स्टेप बाय स्टेप देखते हैं कि क्या क्या इशू इसमें हो सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों, मैं ये 4 पिन का पावर कनेक्टर है, इसको निकाल के देखता हूँ, ताकि अगर मेरा बोर्ड वगैरह में शॉर्टिंग होगी तो ये ऑन हो जाएगा। ये मैंने निकाला, पावर बटन दबाया, फिर भी ऑन नहीं हुआ, ठीक है। अब मैं इसका सप्लाई वाला कनेक्टर निकालूंगा, 24 पिन वाला। इसको मैं एसएमपीएस कैसे चेक करते हैं, इस पे मैंने वीडियो बना रखा है दोस्तों, आप उसे देख सकते हैं, लेकिन फिर भी मैं यहाँ बता देता हूँ। एसएमपीएस का कनेक्टर निकालूंगा मैं, ये लॉक की हेल्प से निकालना है, इसको डायरेक्ट नहीं खींचना, ठीक है। अब हम ग्रीन और ब्लैक को शॉर्ट करेंगे। ये मैंने ग्रीन में डाला, उसके बाद ब्लैक में, ठीक है दोस्तों। ये मैंने लगाया। अब हम देखते हैं एसएमपीएस चला कि नहीं चला। नहीं चला, ठीक है। तो ये तो फिक्स हो गया कि प्रॉब्लम बैक एंड पे है, हमारे बोर्ड से रिलेटेड कोई इशू नहीं है। एक बार एक चीज़ और चेक कर लेते हैं, कहीं हमारी पावर केबल ख़राब ना हो सकता है पावर केबल ही हमारी ख़राब हो। तो उसके लिए हम मॉनिटर में लगा के देखते हैं। ये हमारा मॉनिटर है, मॉनिटर की पावर केबल CPU में यूज करेंगे। क्या ऑन हुआ? नहीं दोस्तों, ये नहीं ऑन हुआ, हमारा मॉनिटर भी ऑन नहीं हुआ। इसका मतलब पावर कॉर्ड खराब हो सकता है। अब हम इसको चेक करते हैं इस वाले पावर कॉर्ड से। ठीक है दोस्तों, तो मेरा CPU तो ऑन हो गया, ठीक है। अब मैं इसकी पावर कॉर्ड चेंज करता हूँ पहले। दोस्तों मेरा CPU ऑन हो चुका है, लेकिन स्क्रीन पे अब भी कुछ नहीं आया। तो पहली प्रॉब्लम तो मेरे को मेरे पावर कॉर्ड में मिली है, पावर केबल में। दूसरी प्रॉब्लम देखते हैं कहाँ है। मैंने कीबोर्ड लगाया, यहाँ पे मेरी नम लॉक की लाइट आनी चाहिए, जो कि नहीं आ रही, ठीक है। अगेन देखते हैं, रिस्टार्ट किया मैंने, लेकिन अब भी नहीं है। इसका मतलब प्रॉब्लम अभी है। मैंने इसको किया बंद। अब मैं इसकी रैम को निकालूंगा। ये लॉक की हेल्प से लॉक को नीचे को प्रेस करके मैंने रैम निकाली। रैम कौन सी है मेरी? 1 GB DDR2। इसको हम एक बार इरेजर से क्लीन कर लेते हैं। ये जो गोल्डन पिंस है, इन्हें हमें साफ करना है। ठीक है, ये मैंने साफ कर लिया। अब मैं इसको रीइंसर्ट करता हूँ, लेकिन अब मैं इसको दूसरे स्लॉट पे लगाऊंगा। कट देख के लगाना दोस्तों, नहीं तो ये मदरबोर्ड और खुद दोनों खराब हो सकते हैं, ठीक है। ये मैंने रैम रीसेट कर दी। अब मैं ऑन करूंगा। अब भी ऑन नहीं हुआ, ये डिस्प्ले अब भी नहीं आया, ओके। अब मैं इसमें रैम निकालूंगा और अब इसको ऑन करके देखूंगा। तो अभी दे रहा है ये कोई? नहीं दे रहा, स्पीकर लगाना पड़ेगा।
मैंने बंद किया। ये दोस्तों छोटा सा स्पीकर आता है, जिन बोर्ड्स पे स्पीकर ना हो उन बोर्ड्स पे के लिए स्पीकर लगा के चेक करते हैं क्या कंडीशन है इसकी। ये बीप दे रहा है, दैट मीन्स प्रॉब्लम रैम की हो सकती है, क्योंकि ये कंटिन्यू बीप दे रहा है। इसमें चाहिए मुझे DDR2 रैम दूसरी। दोस्तों रैम मेरे पास है नहीं दूसरी, क्योंकि DDR2 चाहिए इसके लिए। मैं इसी रैम को क्लीन करता हूँ। मैंने इसको IP से क्लीन किया है, अब देख ट्राई करते हैं। दोस्तों अभी ये बीप दे रहा है। दोस्तों ये एक रैम मिली है मुझे, मैं इसको लगा के ट्राई करता हूँ क्या कहानी होती है। इसमें भी सेम प्रॉब्लम आती है। इसमें दोस्तों बीप तो नहीं आई, लेकिन डिस्प्ले भी नहीं आया। तो दोस्तों मैं नई रैम तो लाया नहीं, मैंने उन्हीं रैमों में से एक को मैंने रिपेयर किया है जो मेरे पास थी। इसे लगा कर ट्राई करते हैं, क्योंकि नहीं तो मैं कल लेके आता, लेकिन मैं पुरानी रैम से एक बार ट्राई करना चाहता हूँ। देखा दोस्तों, प्रॉब्लम निकली रैम की। और हमें ये कैसे पता लगा? रैम की बीप से। अगर आपके भी पीसी में कंटिन्यू बीप आ रही है, दैट मीन्स रैम खराब है। एक बार चेंज करके देखें या उसको क्लीन करके देखें। थैंक्स दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग। ऐसे वीडियो देखने के लिए हमें सब्सक्राइब कर ले। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दे। थैंक्स दोस्तों, अगेन थैंक्स फॉर वॉचिंग। वीडियो भी बन गई और हमारी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गई।